अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उरूज खान विद माय फर्स्ट व्लॉग एडवेंचर लैंड ट्रिप। आइए मैं आपको दिखाती हूँ एडवेंचर लैंड के नज़ारे और इस पूरी वीडियो में मेरे साथ रहिएगा। तो यहाँ मैं जाने के लिए रेडी हूँ। जल्दी से मैंने एक वीडियो बना ली जाने से पहले। उसके बाद हम चले गए थे कोस्टर में जाके हम बैठे हैं। वहाँ कोई आया तो था ही नहीं, हम अकेले बांधे बैठे तो अपना फ़ोटो सेशन कंप्लीट कर लिया जितना भी हुआ। और ये चीज़ें कैप्चर करते ही मैंने कहा बहुत सुंदर आ रही है। फिर इसने देना शुरू किया अपने स्टाइल और साथ में पॉज भी और एक अदद लानत भी। और यहाँ कराची के सफ़र में हो गई थी बारिश। सफ़र में आ रहा था बहुत ही मज़ा। और फिर यहाँ हुआ अंताक्षरी शुरू। चलती रहती है रुकती नहीं दोस्ती, तेरे मेरे ऐसी दोस्ती। जब हम दम मिले तो सब कुछ मिले, करना नहीं फिर तुम शिकवे गिले। और यहाँ इस लड़की का मेकअप ख़त्म होके नहीं दे रहा। चलती बस में जनाब नेल पेंट लगाई जा रही है और कंटिन्यूसली देखिए। ओ बस कर जबान, बस बस बस। यहाँ पता ही नहीं चला। लो जी हम आ गए हैं कराची बहरिया टाउन। अब यहाँ पर जो है हम एंटर होंगे बहरिया में। तो हमने ये क्रॉस कर लिया है। अब हम जा रहे हैं सीधा वेलकम टू बहरिया। यहाँ सबसे पहले हम गए हैं इकरा यूनिवर्सिटी, जो कि बहरिया में एक ब्रांच है। यहाँ सब विराजमान हो चुके हैं लंच के लिए। तो जनाब लंच के बाद यहाँ पर कुछ ग्रुप फ़ोटोज़ ले गए हैं और हम अलग से अपनी पिक्चर्स बनवा रहे थे। जहाँ हमें कोई अच्छी जगह लगी या हमें लगा कि हम यहाँ बना सकते हैं तो फ़ौरन से। वैसे तो हमने वहाँ कोई कोना नहीं छोड़ा है, सब जगह से हमने पिक्चर्स ली हैं। यहाँ कायनात ने कहा तुम लोग वीडियो बनाओ, मैं कहूँगी हटो मेरी गाड़ी से। तो उसे क्या मिला देखिए, ये ले। रेड शर्ट वाली लड़की का दिल था बड़ा कहने का, परा मरो। And finally we reached Adventureland।
तो यहाँ पर जी बनी है हमारी ग्रुप फ़ोटोज़, फ्रेंड फ़ोटोज़ और कुछ छोटी मोटी पिक्चर्स। अच्छा जी, तो यहाँ हमें मिल चुके हैं टिकट्स। ये क्या हुआ? ये फ़र्स्ट राइड के बाद डिसाइड हुआ था, जो पूल में जाना चाहता है वो पूल में जाए और जो राइड्स लेना चाहता है वो राइड्स ले। तो हमने डिसाइड किया कि हम जाएंगे पूल में। और जो पूल में नहीं थे वो ले रहे थे ये राइड। तो मैं आपको दिखाती हूँ और बहुत सारी राइड्स। चलिए। तो हम लोग जो हैं पूल से बड़ा लेट फ्री हुए, क्योंकि वहाँ से निकलने का दिल ही नहीं कर रहा था, इतना ठंडा पानी था। लेकिन हमें राइड्स भी लेनी थी और टाइम पे जाना था। तो जी हमने जल्दी जल्दी से अपनी ड्रेसिंग चेंज की और हम मूव करे अपनी राइड्स की तरफ। और यहाँ इस अलादीन पे बैठने के लिए कोई भी रेडी नहीं हुआ था। बहुत सारी इंस्ट्रक्शन लिखी हुई थी और सब ने हमें बहुत सारा डरा दिया था कि सोच लें। हमने भी सोच लिया, हम नहीं डरने वाले, और हमने ये राइड ली। अब हमारी हो रही है वापसी, तो हम जा रहे हैं वापसी। बहुत ज़्यादा थक गए थे इस वक्त। सारी राइड्स लेने के बाद बहुत ज़्यादा थकन हो रही थी। स्पेशली जो साइक्लोन लिया था उसमें तो इतना दिल ख़राब हुआ था मेरा कि बस कि अभी सब कुछ बाहर आ जाए। अगेन हम पहुँचे हैं इकरा यूनिवर्सिटी, क्योंकि डिनर का इंतज़ाम वहीं था। तो हमने थोड़ा टचअप किया, फिर हम अपनी टेबल पर जाके बैठ गए जहाँ पे हमें डिनर सर्व होना था। खाने का तो यहाँ बेसब्री से इंतज़ार किया जा रहा था, क्योंकि हमें यहाँ शदीद किस्म की भूख लग रही थी, जो कि अभी लगने वाला था खाना। तो हमने सोचा क्यों ना हम दोबारा से इस हुलिये में कुछ पिक्चर्स लें।
खाने पे फिर हम टूटे हैं और मुझे आइसक्रीम यहाँ बहुत मज़े की लगी थी, सबसे मज़े की आइसक्रीम थी और मैं तो बिज़ी थी बहुत ज़्यादा खाने में। तो जी ये है वापसी, चलिए घर की तरफ। बहुत हो गया, बहुत घूम लिए। उम्मीद है कि आपको मेरा व्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा, तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कमेंट कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।